सभी लोग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं एक नया गेम खेलने जा रहा हूँ और गेम का नाम है ट्रक सिम्युलेटर 18। जूक्स गेम का है। मैंने जूक्स का एक पहले गेम और भी खेला है, वो भी अच्छा है, तो मैंने इसलिए सोचा ना ये गेम का गेम ट्राई करते हैं। तो अपनी कंपनी का नाम क्या रखेगा, ऐसा करते हैं गेमरजोन ट्रक कंपनी, है ना, ये सही है ना। अरे भैया क्या लिख दिया मैंने, कंपनी, ठीक है। ड्राइवर का नाम हम रखते हैं, अपना ही नाम रखता हूँ क्या, ठीक है, अपना नाम रख देता हूँ शौर्य। कंपनी का लोगो देख लेते हैं, ये लाइन रखते हैं अपने। और अवतार में रखेगा ये वाला क्रिएट। आज आप मुझे कितनी वाली बन चुकी है। वाह यार, ये तो अच्छा लगा मुझे। यस, ओके, हमारा पहला लेवल स्टार्ट हो चुका है। देखते हैं कैसा रहता है। भाई तो बिल्कुल ही सिमिलर है यार उसके जैसा। भाई आता है, मत करो। तो मुझे हैंडल चेंज करना है इसका, तो मैं कैसे करूँ। ये वो रखा है, इसकी मुझे ऐसे चलाने की आदत नहीं मुझे। ओ भाई व्हाट इंटीरियर यार। ओ भाई सेटिस्फैक्शन मोड का हैंडल स्टार्ट। भाई क्या ही यार, एक तरीके से हैंडल मोड़ रहा है ये। हाँ पता है भाई, अबे पता है भैया, उसी से चेंज कराएंगे। अरे इस ट्रक में बिल्कुल जान, बिल्कुल ही पिकअप देख रहे हो, ऐसा लगा मुझे सो को चला रहा है। हाँ बढ़िया, स्टार्टिंग है अपनी, तो ऐसे ही है स्टार्टिंग है अभी भैया। ओए तो भेड़ देता भी लगभग जुड़ गया वहाँ। Let's get started. Drive safe. 60 किलोमीटर जाना है भाई, दोबारा इंडिकेटर। Turn left. अरे भाई बिल्कुल ही भाई गेम है यार, ये तो जैसे पहले था। क्या हुआ, तो मुझे नहीं सुनना ना रेडियो यार, ये बिल्कुल ही भाई गेम है। जो भाई बड़ी मुश्किल से निकाल के लाऊंगा पड़ता। इसकी स्पीड 70-80 रखते, क्योंकि मुझे पता है भाई, मैंने खेल रखा है इनका एक और गेम था, यदि 10 मिनट अल्टीमेट टाइम के जैसा बिल्कुल ऐसे गेम है। मुझे पता है इससे क्या होगा, ये 80 पे अपने आप पहुँच जाएगी, 80 से 1 किलोमीटर ज़्यादा। Thanks Bob for buying me. I got hungry. Continue straight. अरे भगा भाई, I have to अभी pee. शुरू हो कि पहले से शुरू तो आप देखा है। Wait for the catch up. If you are not a hemorrhoid, get off my ass. I wait for no apparent reason. ओए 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 ओए, गले भी मोड़ के बोल दे। अरे नहीं यार, आगे से कर देना, कोई बात नहीं, चला दी गई है ये गाड़ी। चला दी इधर ले लिए किलोमीटर और चलना यार। स्पीड थोड़ी 100 आई नो 100 नहीं बढ़ लेकिन इस तरह की जाती है तो बढ़ क्यों रही। ये 70 यहाँ गया नहीं तो हाँ, अभी वीडियो देखने की मतलब थोड़ी जल्दी नहीं आ पा रही है, तो खेल रहे थे वो
लगी है तो आगे डाल गया, तो इसलिए मुझे नहीं डाल पा रहा हूँ, इसलिए और कुछ सर्वर डालने की गोल्ड भी हो रखा मेरे को में डालने की बढ़ाने ठीक है। अपनी मस्त मगन चल रही है, चलते रहते बस वीडियो मत यार तू। अरे बीच में टाइम क्यों अरे पूरा समय रहता तो चलो भाई चल ही रही है अपनी मस्त गाड़ी से। मौसम भी साफ हो चुका है, इससे बड़ा खतरनाक हो जाता है। कल हटियो रोड पर सही को बहुत देर बढ़ा लिया यार, अरे हट क्या बंदो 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 जब तेल पड़वा लूँगा, देखो तेल है तो वैसे तब खत्म हो सकता। अरे भाई रुक जा, $47 चलवाना तो पड़ेगा यार, मेरे पास सामान नहीं हो नहीं बिल्कुल। $47 का तेल और पड़ रहा है, ये मैंने अभी 1 रुपये की कमाई नहीं। चलो ठीक है पड़ गया। और मैं थोड़ा खाना कैसे खरीदूँ, अरे बढ़ू क्या मूड इधर नहीं है तो कैश ये लोग भाई टाइम नहीं है मेरे पास, नेट ना पूरी बात नहीं, टाइम ही नहीं है ना। मेरे को भूख भी लगने की 54 हो चुकी है मेरी भूख, बड़ी जल्दी भूख लगी। इसको 653 हो गया तो और बड़ी जल्दी। अरे ये उसका पेट है कि वो है वो बिल्कुल वो आगे से राइट लेना है। इंडिकेटर पहले देके रखते हैं क्योंकि मुझे पता है जब मैंने गेमर उसके जैसे ही जब करा था और अपने इंडिकेटर 2,500 का एक हमारा भाई 75 किलोमीटर की बढ़ा की स्पीड से पतली वाली में चल रहा बिना भीड़ हैवी ट्राई है हैवी 20 किलोमीटर और बचा है फिर हो जाएगा जब बड़ी क्यों है अरे कुत्ताऊ भाई पागल तो नहीं को यार इसके लाके जिंदगी मुझे देखा कि मुझे ध्यान दे रहा है लगा ये बंद ले दे तो 25 रोड में 2 ले दे यार। Continue straight. अरे हाथ देखिए उसके हाथ तो खाते ही क्या भाई जल्दी जरा जल्दी सिर्फ 2 मिनट का टाइम बचा मेरे पास 14 किलोमीटर बजा सौ जल्दी से भगाते हैं गाड़ी नहीं आई फिर ट्रक। Continue straight. जल्दी से जल्दी रीच करनी है अपने डेस्टिनेशन ओके। एक बार में 5 से 6 कम हो जाता है तो अभी 15 हुआ था 10 हो गया। Continue straight. देखो अभी कैसे 12 हुआ फिर 8 हो गया। Turn left. देखो 8 है तो बढ़ेगा फिर कम हो जाएगा तो ये लग रहा है देखो 9 हो गया 9 से Turn right. ठीक है तो जब मैं तो अपनी गाड़ी लगा दी तो आओ गाड़ी गाड़ी की जरूर ट्रक है भाई ये भैया इसकी भूख तो भैया 30 हो चुकी है यार जल्दी चला दो गाड़ी। Continue straight. मैं बार बार कार क्यों बोल रहा हूँ उसको यार ओके 5 किलोमीटर तो आई नहीं। अरे मैंने इतनी ज़्यादा मैं भाई रेडियो के चक्कर में गलत ले आया मैं रेडियो के चक्कर में गलत ले आया वो तो बिल्कुल रोक नहीं थी उसमें गाड़ियों में
रेड के चक्कर में कलर गाड़ी नहीं आया। चल चुकी वहीं पे उतार दी जहाँ पे मैंने वो देखा था। गाड़ी ही नहीं यार, यार मतलब मोड़ ली गलती से। कटला मेरे कितना टाइम बचा दिया। इधर ही बोल दी थी हाँ मैंने देखी Turn क्या right. ये मेरा कुछ भी नहीं है ये लोग ये मैं खोलता हूँ। अरे नहीं यार फिसल जाएगा ये यार, नहीं यार 15 सेकंड में कुछ नहीं होगा यार। स्कैम इन 200 यार। अबे अब खुला है यार, अब खुला है। खत्म भाई, मेरा टाइम ही खत्म हो गया है। खोल दिया टक्कर मार के। अब क्या यार, टाइम ही खत्म हो गया, पता नहीं होगा नहीं होगा। ओके फुल डेली 2500। अबे अब ऐसा मत कहना कि मुझे मैंने बिल्कुल से लगा दिया और फिर परफेक्टली। मैं इतना अच्छा ड्राइवर नहीं हूँ, मेरे पास नहीं रही हूँ। चलो भाई आज की इस वाली वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर करना, ठीक है। और बता दो मुझे कि आप क्या मैं अगली मतलब दोबारा डालूँ इसकी वीडियो। और इस वीडियो को लाइक किया 10 लाइक्स। सो बाय।